रीचा प्लीज़ पिक अप द फ़ोन। रीचा कोई आपको दिल से याद कर रहा है, प्लीज़ अपना फ़ोन उठाएं। रीचा समवन इज़ कॉलिंग यू। रीचा मेरी जान प्लीज़ अपना फ़ोन उठाओ। अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम है अदील और मैं लेकर आया हूँ रीचा नाम की रिंगटोन। रीचा आपको रिंगटोन कैसे लगी मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। अगर आप भी रीचा नाम की रिंगटोन की तरह अपने नाम की कोई भी रिंगटोन बनवाना चाहते हैं, किसी भी तरह की बनवाना चाहते हैं, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और साथ वाले घंटी वाले बटन पर क्लिक करें।